A very good evening to one and all present here. I am thankful to all of you for gracing this occasion with your honorable presence. A session with retired Major General P.K. Sehgal, sir, impact, influence, inspire. Today, we are overwhelmed to have you with us, sir. Honorable Professor Saab, my friend and colleague Gaurav Gupta, मेरे देश के बहुत ही बेहतरीन बच्चों, ये मेरा सौभाग्य है कि I've been given the opportunity of talking to you. After I retired from the army, way back in 2002, every month, I've been counseling more than 10,000 children of schools, colleges, universities, IITs, and IIMs across India and across 35 countries in the world. In the very recent past, I've been to IIM Ranchi a couple of times. I've been to IIT BHU. I was the chief guest for IIT Delhi. I gave a talk recently, TEDx talk in NSIT, in DAV College, in BHU, Ranchi, and elsewhere. Whenever I've stepped out of India, I've come back with the firm conviction that the Indian child is cerebrally brighter and better than any children across the globe. But what really worries me, that this statement of mine notwithstanding, we became independent in 1947. China got its independence in 1949. But China today has raced ahead of us in virtually every single sphere, barring information technology, pharmaceuticals, and to an extent, automotives. Despite the fact that cerebrally an Indian child is a lot better. As far as America is concerned, it continues to be light years ahead of us in frontier technology. Europe continues to be 15 to 20 years ahead as far as frontier technologies are concerned, particularly in the field of electronics. So why is it that despite cerebral superiority, we continue to languish vis-a-vis the others? I went out again and again and again to try and understand for myself what is going wrong as far as our country is concerned. Firstly, I must share with you that 94% of children the world over, after finishing their education at class 12, go in for skill-based education. You have to do BAs, you have to do MAs, you got to do PhDs, but they are of totally different variety vis-a-vis what is being done in India. The Britishers, with extreme deviousness, put in place a higher education pranali in our country, which was only meant to produce babus. Desh ko 65 saal lag gaye, ye janne ke liye ki duniya mein 12th ke baad ki shiksha aur tarah ki hai, hamare yahan aur tarah ki hai. Today, infrastructure has been put in place in most of the major cities of the country, as far as for imparting skill-based education. Uske bavjood jab result aate hain, everybody is making a beeline to North Campus and South Campus, not realizing that 80 to 85% of people who are graduating today in the country are not employable not only in India but anywhere in the world. Aapne koi bhi hunar, koi bhi skill akhtyar nahi kar rahe, jo aaj industry ko, corporate ko, NGO ko, entrepreneur ko ya employer ko chahiye. 94% people the world over go in for skill-based education. In India, even today, only 6 to 10% people are requiring skill-based education. Hamara jo ilm hai, wo theoretical hai. You are not in a position to apply
what you're picking up to a given situation on ground. Just to give you an example, I'm on a board of directors of a lot of many universities in the country. Ek private university mere paas aayi, not too far away from here, just about 80 to 90 kilometers, which has got 8 colleges, including an MBA and a technical college. Mere ko kaha ki humare yahan professors ki kami hai in the field of electronics, electrical engineering and automotives. Please help us pick up the right material. I gave an advertisement in Hindustan Times and Times of India. Couple of hundred professors from across the country came up, huge, huge tales behind them. और मैंने उनसे कहा कि इससे पहले मैं आपकी इंटरव्यू लूँ, एक बड़ा हॉल है, इतना बड़ा हॉल था, जिसमें एक तरफ मैंने एक एयर कंडीशनर रखा, दूसरी तरफ जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स इलेक्ट्रॉनिक्स वाले थे, दूसरी तरफ एक माइक्रोवेवन रखा, तीसरी तरफ एक और इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस रखी और चौथी तरफ एक और. मैंने कहा इसमें छोटे छोटे हमने नुक्स डाले हैं विच नीड्स ओनली 5 मिनट्स टू आइडेंटिफाई एंड अदर 5 मिनट्स टू उसको ठीक करना. मैं आपको एक एक घंटा देता हूँ एंड आई एम सिटिंग इन द सेंटर. जब आप वो नुक्स को ठीक कर लेते हो तो आपकी इंटरव्यू स्टार्ट होगी. यू विल बी सरप्राइज, नॉट वन ऑफ देम आउट ऑफ द 100 पीपल, नॉट वन ऑफ देम कुड रेक्टिफाई. दोज हू केम फॉर ऑटोमोटिव इंजीनियरिंग, मैंने कहा यहाँ आपके पास 3-4 गाड़ियाँ हैं, एक फर्स्ट विंटेज की मारुति कार, एक लेटेस्ट स्टेट ऑफ द आर्ट जो हमारे देश में है, आप मेरे को इसका कूलिंग सिस्टम समझा दीजिए, आप मेरे को इसको ब्रेक ब्लीडिंग समझा दीजिए, आप मेरे को करके दिखाइए. नॉट वन ऑफ देम वर एबल टू डू इट. सो यू अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, जो आप सीख रहे हो उसको मैदान जंग में आप अप्लाई नहीं कर पा रहे. दिस इज अ ह्यूज लिमिटेशन. सेकंड थिंग आई नोटिस्ड, हमारी पर्सनैलिटी में बड़ी खामियां हैं. आपने जिंदगी में जो भी करना है, इट इज थ्रू पीपल एंड विथ पीपल. If you have to lead and if you have to be accepted as a leader, you have to have outstanding communication skills, both verbally and in writing. आप या तो लोगों को written तरीके से हुक्म देंगे या verbally देंगे. The recipient must be absolutely clear कि आप चाहते क्या हैं when he leaves you or leaves your office. 90 times out of 100, the recipient is not clear कि boss चाहता क्या है. बिकॉज हमारे कम्युनिकेशन स्किल्स बड़े पुअर हैं. तीसरा, डोंट माइंड व्हाट आई एम सेइंग, आजादी से पहले वी वर इम्ब्यूड विद सर्टन अमाउंट ऑफ फर्वर, सर्टन अमाउंट ऑफ पैशन, सर्टन अमाउंट ऑफ वी वर ड्रीमिंग बिग, वी वर थिंकिंग बिग. और जो जो बड़े बड़े ड्रीम लेते हैं, बड़े बड़े ख्वाब लेते हैं, उनमें दम था उन ख्वाबों को पूरा करने के लिए. बच्चों में कुछ अनोखा पागलपन था, कुछ तमन्ना थी, कुछ कर दिखाने की. अपने आप को आज के बच्चे लैस नहीं कर रहे वो तमन्ना से, वो पागलपन से, टू बी एबल टू अचीव समथिंग एंड टू शेक दिस वर्ल्ड. मैं चाहूंगा कि आप बड़े बड़े ख्वाब लीजिए, उन ख्वाबों को रियलाइज करने के लिए कड़ी से कड़ी मेहनत कीजिए, सो दैट वी आर देयर वी ऑट टू बी. अभी समय आ गया कि द वर्ल्ड मस्ट कम ऑन बेंडेड नीज एंड टेल इंडिया टू ऑक्यूपाई इट्स राइटफुल प्लेस इन द यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल. हम भीख मंगों की तरह कहते हैं हमको यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में मेंबरशिप दी जाए, वो कहते हैं नहीं, अगर देंगे तो वोटिंग राइट्स नहीं देंगे. लुक एट योर जोग्राफिक साइज, 6th or 7th लार्जेस्ट नेशन इन द वर्ल्ड. डेमोग्राफिक साइज, 2nd लार्जेस्ट नंबर पीपल लिविंग इन द वर्ल्ड. 1 out of every 5 ह्यूमन बींग्स इज इन इंडियन. अनदर 5 years or 10 years down the line we'll be having the largest population in the world. सो डेमोग्राफिक साइज आपका इतना बड़ा है, फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी, 3rd or 4th लार्जेस्ट आर्म फोर्सेज एंड द मोस्ट इफेक्टिव आर्म फोर्सेज इन द वर्ल्ड, उसके बावजूद आपको वो इज्जत नहीं मिल रही जिसके आप हकदार हैं. क्यों? इसकी यही वजह है कि वी आर नॉट थिंकिंग बिग, वी आर नॉट ड्रीमिंग बिग. एंड दोज ऑफ अस हु हैव द करेज टू थिंक बिग एंड ड्रीम बिग आर नॉट परस्यूइंग दोज ड्रीम्स with the requisite amount of fervor, requisite amount of determination, requisite amount of commitment. ताकि आपको ये ना लगे कि जो मैं बोल रहा हूँ ये फर्जी है. मेरी दो बेटियाँ हैं, both
यहाँ जितने बच्चे और बच्चियाँ नजर आ रही हैं, द बॉयज आर परहैप्स हैंडसमर देन द हैंडसमेस्ट ऑफ द फिल्म एक्टर इन इंडिया. लड़कियाँ अनफॉर्चुनेटली बहुत कम है. मुझे बड़ा अच्छा लगा जब मैं IIM में गया रांची में, तो इस साल रांची में जो एडमिट हुए हैं 38% वर गर्ल्स. हमारे देश की 49.5% पॉपुलेशन वुमेन है, ओनली 8-10% आर वर्किंग. अगर हम वास्तव में चाहते हैं कि देश वहाँ पहुँचे जहाँ हम दुनिया को हिला दें, वी हैव टू एम्पावर आवर वुमेन. वी गॉट टू मेक श्योर दैट वुमेन कम अप एंड बी काउंटेड. उनमें तमन्ना, उनमें फोकस, उनमें कमिटमेंट, उनमें डिजायर टू एक्सेल इज फार ग्रेटर देन द यंग बॉयज एंड बॉयज. डोंट माइंड माई सेइंग सो. मैं कह रहा था मेरी दो बेटियाँ हैं. आई लॉस्ट माई एल्डर डॉटर अबाउट 3 months बैक. शी वॉज द जनरल मैनेजर ऑफ द 5th लार्जेस्ट ट्रेवल एंड टूरिज्म कंपनी इन द प्राइवेट सेक्टर इन इंडिया. 2010 से 2014 तक 5 साल लगातार वो पूरी दुनिया में बेस्ट घोषित हुई. 2010 में कोरिया ने उनको सम्मानित किया, 2011 में चाइना ने उनको सम्मानित किया, 2013 में अमेरिका ने उनको सम्मानित किया, 2012 और 2014 में 2 प्रेसिडेंट्स ऑफ इंडिया प्रतिभा पाटिल एंड प्रणब मुखर्जी ने उनको सम्मानित किया. और उनकी मृत्यु से 2 महीने पहले एक 5-स्टार होटल में दिल्ली में शी वॉज एडजस्ट द फाइनेस्ट इमर्जिंग एंटरप्रेन्योर ऑफ इंडिया. माई यंगर डॉटर हैज इवन एक्सीडेड हर. शी बिकेम द यंगेस्ट एवर वाइस प्रेजिडेंट ऑफ अमेरिका लार्जेस्ट एडवर्टाइजिंग कंपनी एट द यंग एज ऑफ 27. 27 साल की आयु में वो अमेरिका की सबसे बड़ी एडवर्टाइजिंग कंपनी डिजिटास की वाइस प्रेजिडेंट बनती है. 30 साल की आयु में वो एक फ्रेंच कंपनी है जो 3rd लार्जेस्ट एडवर्टाइजिंग कंपनी ऑफ द वर्ल्ड है कॉल्ड आर्नोल्ड, उसकी एग्जीक्यूटिव वाइस प्रेजिडेंट बनती है. 34 साल की आयु में शी बिकम्स द वाइस प्रेजिडेंट ऑफ द वर्ल्ड लार्जेस्ट बैंक, बैंक ऑफ अमेरिका. और आज वो दुनिया की पिछले 9 साल से दुनिया की सबसे बड़ी फाइनेंस कंपनी की वाइस प्रेसिडेंट है. पहले उनके स्ट्रेटजी ग्रुप को हेड करती थी वर्ल्ड वाइड, अभी मार्केटिंग को हेड करती है. लगभग 43 से 44 साल उसकी आयु है. 40,000 लोग दुनिया भर में उसके नीचे काम करते हैं एंड शी कंट्रोल द बजट ऑफ $22 बिलियन एनुअली. रीजन कि उसके माँ बाप जो थे वो नॉलेजेबल थे, वो अवेयर थे. आई रिटायर्ड एज द हेड ऑफ इंडियाज मोस्ट टेक्नोलॉजी इंटेंसिव इंस्टीट्यूशन ऑफ द आर्म फोर्सेस. उससे पहले मैं आर्मी वॉर कॉलेज का हेड था जहाँ मैंने हिंदुस्तान के अलावा 38 देशों के कैप्टन्स और मेजर्स को ट्रेन किया है जो किसी भी देश की असली ताकत और बुनियाद होते हैं. और आपको ये जान के खुशी होगी कि बहुत बड़े पैमाने पर अमेरिका के ऑफिसर्स को अफगानिस्तान और इराक के लिए हिंदुस्तान ने खुफिया तौर पर ट्रेन किया. एंड दैट इज वाई इंक्रीजिंगली अमेरिका इज वॉन्टिंग टू बिकम अ स्ट्रेटेजिक अलाय ऑफ इंडिया. आपने बड़े बड़े ख्वाब लेने हैं. आपसे वो कमजोर थे इन द सेंस कि मैं फौजी ऑफिसर था, हर 2-3 साल में मेरी ट्रांसफर हो जाती थी. जब मेरी पोस्टिंग हुई सिलीगुड़ी तो उनको बंगाली सीखनी पड़ी. मेरी पोस्टिंग गई मद्रास में ऑफिसर ट्रेनिंग एकेडमी में एज इंस्ट्रक्टर, तो उनको क्या सीखना पड़ा? तमिल. उसके बाद मेरी पोस्टिंग हो गई NDA में उस्ताद के तौर पे, उनको सीखनी पड़ी मराठी. दिल्ली में आए तो उनको सीखनी पड़ी संस्कृत. 50% ऑफ द टाइम तो इन लैंग्वेजेस में पास होने के लिए उनके लग जाता था. उसके बावजूद दोनों बेटियाँ मेरी मिरांडा कॉलेज की हैं. बोथ ऑफ देम टॉप द दिल्ली यूनिवर्सिटी इन 2 सक्सेसिव ईयर्स. एंड टॉपिंग दिल्ली यूनिवर्सिटी, यू अंडरस्टैंड वॉट इट मीन्स. बोथ डिड MBAs. मेरी छोटी बिटिया व्हेन शी वेंट टू अमेरिका टू डू हर MBA स्टूड फर्स्ट थ्रू आउट अमेरिका. एंड माई एल्डर डॉटर डिड इट फ्रॉम 4 स्कूल ऑफ मैनेजमेंट. 9 पेपर्स थे, ऑल 9 में शी गॉट अ डिस्टिंक्शन. एंड वेरी इंटरेस्टिंगली दोनों आर्ट्स की स्टूडेंट थी. द जेंटलमैन हु इज टॉकिंग टू यू, आई हेडेड द मोस्ट टेक्नोलॉजी इंटेंसिव इंस्टीट्यूशन ऑफ द इंडियन आर्मी एंड आई एम आर्ट स्टूडेंट. जब मैं NDA में गया स्कूल में तो मैं साइंस स्टूडेंट था. NDA में गया तो मैंने कहा शेमिंग करूंगा, पढ़ाई नहीं करूंगा, इसलिए वेंट इन फॉर आर्ट्स. आई एम ऑल्सो द फाउंडिंग फादर ऑफ आर्मी एविएशन इन इंडिया. आपने अगर कॉकपिट देखा है तो इंस्ट्रूमेंटेशन से लैस है. यू कांट हैव अ फ्लायर और अ पायलट हु इज नॉट अ
absolutely and totally conversant with science. And here is a gentleman who claims that he was an art student, and I am founding father of one of the founding fathers of Army Aviation, involved in several presentations to Rajiv Gandhi. In other words, agar apne aap ko kuch kar dikhane ki tamanna se less kiya, to there is nothing known as impossible. Impossible is an artificial roadblock or restriction that you're placing on yourself. तो आज मैं कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जिक्र करूंगा आपको ये बताने के लिए कि हिंदुस्तान कहाँ है और कहाँ जा सकता है. हम बड़े खुशकिस्मत हैं कि वी आर ऑल बॉर्न इन अ नेशन जो हिस्टोरिकली वॉज राउंड द वर्ल्ड ओवर फॉर इट्स विजडम, फॉर इट्स इंटेलेक्चुअल वाइब्रेंसी, फॉर इट्स एक्यूमन इन मेडिसिन, इन मैथमेटिक्स एंड साइंस. अगर आप अक्षरधाम में जाएं और वो 10 मिनट का बोट राइड लें तो आपकी छाती फूल जाएगी. व्हाट इंडिया वाज डूइंग 10,000 इयर्स बैक द वर्ल्ड इज स्टिल नॉट बीइंग एबल टू डू इट. 10,000 साल पहले इस देश में लेजर सर्जरी और प्लास्टिक सर्जरी होती थी. जो आज दुनिया कर रही है वो 10,000 साल पहले हमारे देश में होती थी. फिर एक समय आया वेयर बिकॉज ऑफ द डिवियसनेस ऑफ द फॉरनर्स we lost our self confidence, we lost our self image, got mired in mediocrity for several centuries. 1893 mein ek aise mahapurush aaye jinka naam hai Swami Vivekanand. Unhone fir hindustaniyon ka moral, motivation, self confidence aur self image uthana shuru hua aur unhone saaf taur pe kaha ki main bahut aage tak dekh sakta hu. Jab hindustan ka yuvak uth khada hoga, he will not only be an asset to India but he'll be an asset to entire humankind. उन्होंने कहा मैं बहुत आगे तक देख रहा हूँ, दुनिया में इतना हाहाकार हो जाएगा जो टेररिज्म से हो रहा है. और उस समय दोबारा एक देश विश्व गुरु के रूप में उभरेगा और वो मेरा देश होगा. ही सेड इंडिया विल कॉन्कर द वर्ल्ड नॉट थ्रू वॉर बट थ्रू पीस, नॉट थ्रू हेट्रेड बट थ्रू लव. आई कैन सी स्वामी विवेकानंद डिजायर वर्चुअली फ्रक्टिफाइंग through the young boys and girls of India. फिर आज जो हमारे scientists across the globe कर रहे हैं वो दुनिया दंग है. यू ऑल हर्ड ऑफ MOM, मार्स व मंगलयान. केवल एक ही देश है हिंदुस्तान जिसने पहली कोशिश में मार्स के ऑर्बिट में अपने सेटेलाइट को स्थित किया एट अ कॉस्ट लेस देन द कॉस्ट ऑफ अ हॉलीवुड मूवी. यहाँ मेरे लिए उबर अपने बुक की पॉसिबली इट कॉस्ट द यूनिवर्सिटी और द कॉलेज 10 to 12 रुपीज अ किलोमीटर. हमने 665 मिलियन किलोमीटर अगेंस्ट ग्रेविटी एक यान को स्थापित कर दिया एट द कॉस्ट ऑफ 7 रुपीज अ किलोमीटर. 665 मिलियन किलोमीटर की दूरी पर हर रोज उस यान को हम सस्टेन करते हैं, मेंटेन करते हैं, उसके ऊपर नजर रखे होते हैं. From a distance 665 million kilometers, the world is bewildered. फिर 2012 के अगस्त के महीने पे मार्स के ऊपर एक गाड़ी उतारी गई जिसका नाम है वन टन लेबोरेटरी कॉल्ड क्यूरियोसिटी. शायद आप में से किसी को नहीं मालूम कि उसकी सॉफ्ट लैंडिंग के लिए जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई वो देवर स्काई क्रेन्स. आपने जमीन में तो क्रेन देखा है, आसमानी क्रेन्स. दिस टेक्नोलॉजी वॉज गिवन टू नासा by an Indian couple from Kerala, Ranjit Singh and Mrs. Ranjit Singh. फिर दो और गाड़ियाँ, रोबोटिक गाड़ियाँ मार्स के ऊपर काम कर रही हैं 15 साल पहले से और 13 साल से. सबसे पहले वहाँ उतारी गई स्पिरिट जिसकी जिंदगी केवल 6 से 10 हफ्ते थी. फिर दूसरी गाड़ी उतारी गई अपॉर्चुनिटी जिसकी जिंदगी 10 से 15 हफ्ते. बोथ दीज व्हीकल्स वर डिजाइंड एंड मेड बाय इंडियन साइंटिस्ट एक्स केरला इन हैदराबाद, taken and married up with the NASA. जिसकी जिंदगी 6 हफ्ते थी, 10 हफ्ते थी और क्यूरियोसिटी की 6 महीने थी, वो आज 15 साल, 13 साल और 6 साल के बाद ऐसे काम कर रही हैं जैसे कल जन्मी हूँ. रिमूव द इंडियन साइंटिस्ट फ्रॉम नासा एंड दे विल कोलैप्स. फिर ये चारों गाड़ियों का जिनका मैंने जिक्र किया, हैदराबाद के दो साइंटिस्ट, उनकी आयु उस समय 25 और 27 साल थी. इन चारों गाड़ियों में उन्होंने बायो कंप्यूटर लगाए हैं. मैं दावे से कह सकता हूँ
टेक्निकल यूनिवर्सिटी में होने के बावजूद आपने किसी ने बायो कंप्यूटर का नाम नहीं सुना होगा। ये कंप्यूटर इतने छोटे हैं कि एक पानी की बूंद के एरिया के अंदर या एक दाल का दाना या चावल का दाना जो है उतने साइज के अंदर हमारे साइंटिस्ट ने 1,00,000 कंप्यूटर्स को लगाया है। 100,000 कंप्यूटर्स हैव बीन फिटेड इन एन एरिया ऑक्यूपाइड बाय 1 drop of water। इसका हार्डवेयर इज ह्यूमन एंजाइम एंड द सॉफ्टवेयर दैट मैनिपुलेट्स इट इज द DNA। 1955 से ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स हैव बीन स्पेंट बाय रशिया, बाय चाइना, यूरोपियन यूनियन एंड अमेरिका बायो कंप्यूटर्स बनाने के लिए। इंसान को 4 बार ही सफलता मिली है, ऑल 4 times इंडिया। फिर सन में 27 किलोमीटर लंबी टनल बनाई गई टू रिक्रिएट द कंडीशंस जिसमें बिग बैंग हुआ और ब्रह्मांड की स्थापना हुई। किस लिए? वो खोज की जा रही थी गॉड पार्टिकल। जब गॉड पार्टिकल सक्सेसफुली मिला तो अंग्रेजों ने कहा इस टीम का लीडर है हिग्स और ये श्रेय उनको जाता है। पूरी दुनिया ने विरोध किया, कहा इसका श्रेय केवल हिंदुस्तान को जाता है। आज उसका नाम रखा गया हिग्स बोसन क्योंकि हिंदुस्तान के एक साइंटिस्ट थे सत्येंद्रनाथ बोस जो एल्बर्ट आइंस्टाइन के साथी थे। उन्होंने 1920 में गॉड पार्टिकल का जिक्र किया था। उस समय इंसान के पास टेक्नोलॉजी नहीं थी उसको सिद्ध करने के लिए। लुक एट द ब्रिलियंस ऑफ द इंडियन माइंड। फिर मैंने ये 27 किलोमीटर का जिक्र क्यों किया? एक न्यूट्रल पार्टिकल को लाइट की स्पीड तक एक्सेलरेट करना था जिसके लिए 27 किलोमीटर लगे। दुनिया पिछले 10 साल से कोशिश कर रही है टू प्रोड्यूस इक्विपमेंट विच इज डेस्कटॉप विच कैन एक्सेलरेट अ न्यूट्रल पार्टिकल टू द स्पीड ऑफ लाइट। टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ फंडामेंटल रिसर्च पुणे पिछले 1 साल में कुछ डेस्कटॉप मॉडल बनाए जिन्होंने 12 इंच बाय 12 इंच में एक न्यूट्रल पार्टिकल को लाइट की स्पीड पर एक्सेलरेट कर दिया। इसके इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस इतने ज़बरदस्त होने वाले हैं कि हाई एंड इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस फ्यूचर की हिंदुस्तान दुनिया का विश्व गुरु होगा। फिर हमने पोखरान में 1998 में ब्लास्ट किया, हर प्रकार की सैंक्शन लग गई। हमने अपना एक कंप्यूटर बनाया जिसका नाम था परम, विच वॉज द 8th फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर इन द वर्ल्ड। टुडे इट इज 58th। मोदी जी के आने के बाद में एक दुनिया को न्योता दिया गया, ये कुछ महीने पहले की बात है, कहा कि आज दुनिया का फास्टेस्ट कंप्यूटर जो है, वन ऑफ द फास्टेस्ट, नंबर 2 है, चाइना का फास्टेस्ट हो गया, इस सिक्वाया ऑफ IBM। उन्होंने कहा कि हमने एक ऐसा कंप्यूटर तैयार किया है हिंदुस्तान में विच इज अप्रॉक्सीमेटली 61 times फास्टर देन द फास्टेस्ट कंप्यूटर नोन टू ह्यूमन बींग। दुनिया ने कहा असंभव। उन्होंने कहा हमने बिलियंस ऑफ परमोटेशन कॉम्बिनेशन किए और ये पॉसिबल ही नहीं है टू बी एबल टू प्रोड्यूस अ कंप्यूटर विच इज सुपीरियर टू दिस। दे वर ऑल इन्वाइटेड टू पुणे, शो केस वॉट वी आर डूइंग। IBM का सिक्वाया वर्क्स एट पीटा फ्लॉप्स, हमारा कंप्यूटर इज वर्किंग इन एक्सा फ्लॉप्स। 100 पीटा फ्लॉप्स मेक 1 exa फ्लॉप। तो वास्तव में आर कंप्यूटर इज गोइंग टू बी नॉट 61 times, मे बी 100s of times फास्टर देन द फास्टेस्ट कंप्यूटर नोन टू ह्यूमन काइंड। जब यह प्रोडक्शनाइज हो जाएगा अगले 2-3 साल में, इस क्षेत्र में भी स्वामी विवेकानंद का कि हिंदुस्तान वास्तव में विश्व गुरु के रूप में उभरेगा साफ तौर पर नजर आ रहा है। हमारे यंगस्टर्स हिंदुस्तान को माले जा रहे हैं। ऐसे मैं आपको अनेकों एग्जाम्पल दे सकता हूं, नॉट वन बट हंड्रेड ऑफ एग्जाम्पल, जहां हिंदुस्तान के युवक दुनिया भर में छा गए हैं। बट वॉट अगेन वरीज मी कि वी आर नॉट बींग एबल टू डू समथिंग सिमिलर विद इन द कंट्री। जो हम बाहर दर्शा रहे हैं वो वाई आर वी नॉट बींग एबल टू duplicate and triplicate and replicate within the country? क्या मेरे सामने जो बच्चे बैठे हैं उनमें दम नहीं है? क्या दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी doesn't have the power, the motivation and the commitment to throw up every year at least five students who would have the courage, the conviction, the commitment, the desire दुनिया भर के opportunities को exploit करके छा जाना?
every single academic institution of ours, every single research institution of ours must throw up at least 5 students annually jo vish star pe chhate. All of us who are sitting here have the potential to be a genius. But this statement of mine, notwithstanding, 99.9% of us will fade off as peripheral players. Kyunki humne apne aap kuch anokha pagalpan se less de gaya. We want to seek self-aggrandizement. Hum soft options akhtyar karna chahte hain. Agar vastav mein duniya mein chha jana hai, to we've got to work and we've got to work and we've got to work. Now I'm wondering, what should I tell you? मैंने talk दिया IIM Ranchi में, IIT Delhi में, on technologies जो हिंदुस्तान के भविष्य को मोड़ सकते हैं. There are so many technologies which are of essence to us. उनमें से मैं कुछ का जिक्र करूंगा, because आप सारे technical university के हैं, जिनमें हिंदुस्तान उस माफिक उभर नहीं रहा जिस माफिक दुनिया उभर रही है. The first two technologies that come to my mind straight away are nanotechnology and biotechnology. Nanotechnology is a transformative technology. Biotechnology is a cutting edge technology. Both these technologies would affect every facet of human living in the next 10 to 15 years. America नैनो टेक्नोलॉजी के वायरस के माध्यम से चांद को पृथ्वी से बांधने जा रहा है, एंड विद इन द नेक्स्ट टू इयर्स वो बड़े बड़े गांव स्थापित करने जा रहा है ऑन द सरफेस ऑफ द मून. एवरीथिंग विल बी पुल्ड अप. हिंदुस्तान के चंद्रयान ने कहा था कि चाइना चांद के नॉर्थ पोल में बहुत पानी है, जो नासा ने अभी कहा है थैंक्स टू इंडिया इट्स ट्रू. जापान अगले 4 से 5 साल के अंदर चांद को पृथ्वी से जोड़ने जा रहा है थ्रू अ फ्लेक्सी लिफ्ट. वो लिफ्ट जो है हवा में झूमेगी, 50 आदमी या इक्विलेंट सामग्री एक समय ले जाएगी टू एस्टेब्लिश लार्जर विलेजेस ऑन द सरफेस ऑफ द मून. इस रेस में जापान भी जुड़ गया, यूरोपियन जुड़ गया, अमेरिका भी जुड़ गया, इंडिया जुड़ गया. दुनिया के 20 देशों ने अपने एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस, पर्टिकुलरली जो साइंस के साथ ताल्लुक रखते हैं, अपनी R&D में प्रायोरिटी सेक्टर घोषित किया है नैनो टेक्नोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी. वी हैव येट नॉट अंडरस्टूड द इंपॉर्टेंस ऑफ दीज टू टेक्नोलॉजीज. कैन वी अफोर्ड टू लैग बिहाइंड? नेक्स्ट आई विल टॉक अबाउट स्पेस एंड कॉस्मोलॉजी. कहा जा रहा है कि बिकॉज ऑफ एनवायरमेंटल पोल्यूशन, increasing global warming, increasing population pressure, हर कुछ चीज़ जो है पृथ्वी पे खत्म होती जा रही है, कम होती जा रही है. आने वाले समय में लड़ाइयाँ होंगी, भूखमरी होगी, पानी के लिए लड़ाइयाँ होंगी. ये तमाम चीज़ें स्पेस से फुलफिल हो सकती हैं. पिछले कुछ सालों से स्पेस में अमेरिका और चाइना सब्जियाँ उगा रहे हैं. वो जो ज़मीन में सब्जी उगती है उससे बहुत गुना बड़ी है. स्पेस में उगाई हुई फूल गोभी, बंद गोभी 40 किलो की है. स्पेस में उगाया हुआ टमाटर 10 किलो का है. हरी मिर्च जो है 6 फुट लंबी, 2 फुट मोटी. गाजर और मूली 30 फुट लंबी और 6 फुट मोटी है. आप ज़रा गूगल और यूट्यूब में जाओ, 100 चाइनीज को दिखाया, 100 चाइनीज एक गाजर को एक हफ्ते में ख़त्म नहीं कर पा रहे. अभी उन्होंने पिछले साल इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में सीड्स को इरेडिएट किया है, और 29 प्रोविंसेस में चाइना में जमीन पर और 2 अमेरिका के स्टेट में जमीन पर लगाए, सेम रिजल्ट्स. दे स्पेंट बिलियंस ऑफ डॉलर्स ऑन R&D ऑन दिस. हमारी इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, हमको इसकी आवश्यकता है. दे आर नॉट गोइंग टू गिव यू दिस टेक्नोलॉजी. इसराइल हैज परफेक्टेड अ टेक्नोलॉजी टू गेट अबंडेंस ऑफ वाटर फ्रॉम स्पेस. इसराइल में पीने के लिए और सिंचाई के लिए पानी अगले 2-3 सालों में स्पेस से आएगा. देर आर वी, वाई इज आंट माई टेक्निकल यूनिवर्सिटी इज टॉकिंग अबाउट दिस. देन नेक्स्ट इज ओशनोग्राफी.
जो आपको समुद्र से मिलता है वही सब कुछ ओशन से मिल सकता है. 72% एंड अबव ऑफ द प्लैनेट विच वी रेवरेंटली एड्रेस एज द मदर अर्थ ओशंस है. बहुत बड़े भंडार हैं गैस के, ऑयल के, खाद्यान्न के, मिनरल्स के, रेयर अर्थ्स के, हर एक चीज के. एंड वी आर सिंगुलरली फॉर्चुनेट कि हमारे पास 7,500 किलोमीटर की कोस्ट लाइन है, 2.37 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है. मेरी अगली स्टेटमेंट आपको बहुत ज्यादा दुखी कर देगी. 2002 में इंटरनेशनल सीबेड एक एग्रीमेंट हुई थी इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी के माध्यम से, जिसमें 75% ऑफ द सेंट्रल इंडियन ओशन वॉज गिवन टू इंडिया फॉर प्रोस्पेक्टिंग. पूरा ओशन फिश साइड नोड्यूल से लैस है. 10 साल के लिए हिंदुस्तान को वो एरिया दिया गया. जनवरी 2013 में 25% हमसे इलाका छीन लिया और चाइना को दे दिया. बिकॉज इस दौरान 10 साल हमने कोई काम शुरू नहीं किया. आज चाइना 7,000 मीटर की गहराई से एक सुई को उठा रहा है. द वेस्टर्न वर्ल्ड इंक्लूडिंग रशिया, जापान, अमेरिका आर लिफ्टिंग नीडल्स फ्रॉम 6,500 मीटर्स डेप्थ. हमारे यहां कुछ नहीं हो रहा. बिकॉज हाउ मेनी ऑफ यू टेकन अप ओशनोग्राफी एज अ करियर? और इसका नुकसान क्या है? भगवान जब कहते हैं देता है तो छप्पड़ फाड़ के देता है. 1800 ट्रिलियन क्यूबिक मीटर्स ऑफ मीथेन हाइड्रेट नोड्यूल्स विच आर कोलोकली कॉल्ड फायर आइस हिंदुस्तान के ईस्टर्न कोस्ट, एंडमैन और निकोबार आइलैंड के पास पाए गए. दे आर लेडन विथ एनर्जी. अमेरिका शेल गैस प्रोड्यूस कर रहा है रॉक्स को फ्रैक्चर करने के बाद. आपको कुछ नहीं करना, उनको उठाओ, प्रेशर पानी का हट जाए तो नेचुरल गैस रिलीज करते हैं. उसका टेम्परेचर 2 डिग्री बढ़ा दो और नेचुरल गैस रिलीज करते हैं. दीज रिजर्व्स आर लार्जर देन द एंटायर रिजर्व्स ऑफ कोल, गैस एंड ऑयल अवेलेबल इन इंडिया. दे सेवरल टाइम्स बिगर. और अगर आप इसको एक्सप्लॉइट कर सके तो योर इम्पोर्ट बिल ऑफ ऑयल एंड गैस विल कम डाउन टू ऑलमोस्ट नेगेटिव. भगवान ने आपको ये पिछले 10-15 साल से दिया है. नाइदर द यूपीए नॉर द प्रेजेंट गवर्नमेंट हैज बीन एबल टू मेक एनी हेडवे इन दिस एरियाज एट ऑल. फिर टाइडल एनर्जी. अभी फ्रांस ने, यूके ने, अमेरिका ने, जापान ने बहुत बड़े पैमाने पर साइंटिफिक रिसर्च किया है ऑन टाइडल एनर्जी. अगले 2-3 साल में कमर्शियल स्केल पर एनर्जी प्रोड्यूस करना शुरू करेंगे. फिर ओशन थर्मल एनर्जी. जब जापान के फुकुशिमा में अर्थक्वेक आया, साइक्लोन आया, सुनामी आई, तो 6 न्यूक्लियर पावर प्लांट थे, उसमें 4 में मेल्टडाउन हो गया. न्यूक्लियर पावर जापान में बंद कर दिया गया. जापान में हाहाकार हो गया बिकॉज ऑफ एनर्जी डेफिशिएंसी. कहा जाता है नेसेसिटी इज द मदर ऑफ इन्वेंशन. जापान ने इमीडिएटली कमर्शियली प्रोड्यूस करना शुरू कर दिया है ओशन थर्मल एनर्जी. ओशंस का ऊपर का पानी का टेम्परेचर 1 है, नीचे जहां 20 डिग्री टेम्परेचर का डिफरेंशियल मिलता है, इट्स बी कन्वर्टेड इनटू कमर्शियल इलेक्ट्रिसिटी. फिर हिंदुस्तान का इतना बड़ा ज्योग्राफिकल साइज है, हम तो जियोथर्मल एनर्जी से लैस हैं. आज दुनिया की, पूरी दुनिया की एनर्जी रिक्वायरमेंट्स फॉर ऑल टाइम्स टू कम जियोथर्मल एनर्जी से पूरी हो सकती है. 24 नेशंस इन द वर्ल्ड आर ऑलरेडी प्रोड्यूसिंग मोर देन 50% ऑफ देयर एनर्जी रिक्वायरमेंट फ्रॉम जियोथर्मल एनर्जी. हमारे यहां टेक्निकल इंस्टीट्यूशन में इनका जिक्र भी नहीं है. अर्थ के ऊपर का सरफेस का 1 टेम्परेचर नीचे आ गए, इट इज बीइंग कन्वर्टेड इनटू कमर्शियल इलेक्ट्रिसिटी. इजंट समथिंग सीरियसली गोइंग रॉन्ग समवेयर? और एम आई रॉन्ग? इफ आई एम रॉन्ग, I will say bad luck to my country, because we are not being visionary, we are not looking forward. एक मेरी TEDx talk है 14 April को DAV College Delhi में. It's available on YouTube. It will be an eye opener. मैंने उसमें कहा है, I have outlined a strategy for empowering 800 million Indians at one go in a matter of 3 to 5 years.
मैंने कहा प्रधानमंत्री जी आप कह रहे स्किल बेस्ड एजुकेशन, चार साल में कुछ नहीं हुआ, लाखों की तादाद में आज नौकरियां देश में आ गई हैं, उनको भरने वाला कोई नहीं है, उनका जिक्र भी करूंगा। आई सेड आप मन की बात करते हैं, मन की बात में यू आर कनेक्टेड टू एवरी इंडियन वेर एवर इज देयर, हर घर में, हर जगह में, पिछड़े वर्ग का इलाका, समुद्र में, पहाड़ों में, जब यू आर एबल टू रीच आउट टू एवरीबडी। मैंने कहा छह मौके मुझे दीजिए, गिव मी दैट कनेक्टिविटी, मेरे देश का एक भी बच्चा, ना बच्चा, ना टीचर, ना माँ बाप कन्फ्यूज होंगे कि दसवीं के बाद स्ट्रीम कौन सी लेनी है, सारे कन्फ्यूज हैं, और बारहवीं के बाद क्या करना है। 90% ऑफ आवर्स हम बारहवीं के बाद कर रहे हैं, आर मेकिंग सब ऑप्टिमल चॉइसेस, क्योंकि चॉइसेस हमारी सब ऑप्टिमल हैं, हम पेरिफेरल प्लेयर रह रहे हैं। मैंने कहा हम, मेरे देश का एक भी बच्चे में शक नहीं होगा कि बारहवीं के बाद में मेरे को क्या करना है। आज 6000 से ज़्यादा नौकरी के अफसर इस देश में हैं, हमारे टीचर्स को, हमारे चांसलर्स को, हमारे वाइस चांसलर्स को, हमारे माँ बाप को नॉट मोर देन 20, 30, 40, 50 के बारे में पता है। हाउ विल वी प्रोग्रेस? नाउ लेट मी टेल यू अ फ्यू एरियाज विच आर ऑफ एब्सोल्युटली एसेंस टू पीपल ऑफ दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी। हम कंप्यूटर्स के क्षेत्र में दुनिया में छा गए, सॉफ्टवेयर में हर एक वैकेंसी के लिए दे 100 एप्लीकेंट्स। आज चाइना हिंदुस्तान को हर दिन तंग कर रहा है, दे हैव अटेन्ड द कैपेबिलिटी ऑफ इंटरफेयरिंग इन अ वेरी मेजर वे सिग्निफिकेंटली इन योर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, रेलवे ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम, वाटर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, और पहली गोली चलने से पहले देश में हाहाकार हो जाएगी थ्रू साइबर अटैक्स। पाकिस्तान भी साइबर अटैक्स रोज कर रहा है, यहाँ तक कि हाफिज सईद लखवी और मसूद अजहर भी साइबर अटैक कर रहे हैं, हम डिफेंसलेस हैं। वी नीड मिनिमम 2 लाख साइबर वॉरियर्स एवरी ईयर, सैलरी ऑन ऑफर इज 30 लाख एनुअली, 2.5 लाख रुपए महीना टू अ साइबर वॉरियर। आपको हैरानी होगी जब से मोदी आए इसका जिक्र कर रहे हैं, 2 लाख बच्चे चाहिए हर साल एज साइबर वॉरियर्स, 1000 एप्लीकेंट नहीं है फॉर द 2 लाख वैकेंसीज, फॉर दैट 200,000 वैकेंसीज एंड नॉट 1000 एप्लीकेंट्स। फिर हम कह रहे हैं हिंदुस्तान को हम मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना चाहते हैं, स्टैंड अप इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, व्हाट डज इट मीन? हाउ विल यू स्टैंड अप इंडिया, हाउ विल यू स्टार्टअप इंडिया, हाउ विल यू मेक इंडिया मैन्युफैक्चरिंग हब? नेटवर्किंग जो है सारी इंडस्ट्री की रीढ़ की हड्डी है, हमारी एनुअल रिक्वायरमेंट इज 100,000 नेटवर्किंग विजिट्स। मैं बच्चों से पूछ रहा था जो कंप्यूटर्स कर रहे हैं क्या कर रहे हैं, वो कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर, यस वेरी गुड, बीटेक एमटेक के बाद में स्पेशलाइजेशन कीजिए इन दी एरियाज दैट आई एम इंडिकेटिंग, कंट्री नीड्स यू एंड नीड्स यू वेरी बैडली। फिर हर बच्चे के पास में, हर के पास में एक एक दो दो सेलफोन है, डिपेंडिंग ऑन द टाइप ऑफ सेलफोन इट हंड्रेड्स ऑफ थिंग्स इट डज। हैव यू एवर थॉट, पहले देश में 1200 मिलियन सेलफोन इस्तेमाल हो रहे हैं, नॉट अ सिंगल सेल फोन इज मैन्युफैक्चर्ड इन इंडिया। इतना बड़ा हिंदुस्तान मंगलयान तो छोड़ रहा है, चंद्रयान छोड़ रहा है, एक सेलफोन ही मैन्युफैक्चर कर सकता? वॉट एवर इज बींग मेड इज असेंबल्ड इन इंडिया, टेक्नोलॉजी नहीं आपको ट्रांसफर कर रही। ये इतनी चीजें सेलफोन कैसे करता है? हर चीज को करने के लिए इसके अंदर छोटे छोटे माइक्रो प्रोसेसर बेस्ड माइक्रोचिप लगाए गए, और ये जो माइक्रोचिप्स हैं दे आर दी बैकबोन, दी स्टार्ट पॉइंट ऑफ योर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। हम कैसे मैन्युफैक्चरिंग हब बनेंगे जब इसमें हम जीरो हैं, हार्डवेयर इलेक्ट्रॉनिक्स में हम जीरो हैं, हर एक के पास कलर टीवी है, कईयों के घर में तो सर्वेंट क्वार्टर में भी कलर टीवी है। डू यू नो कि आज भी हिंदुस्तान में एक कलर टीवी की पिक्चर ट्यूब नहीं बनती, बाहर से लाई जाती है। व्हाट अ सैड स्टेट, हार्डवेयर इलेक्ट्रॉनिक्स, उसके बाद में रोबोटिक्स। हम समझ रहे हैं बहुत काम कर रहे हैं रोबोटिक्स में, वी आर नोवेयर। अमेरिका ने और यूके ने कुछ टॉप सीक्रेट हवाई जहाज बनाए जो 24 घंटे बिना लैंडिंग और बिना रिफ्यूलिंग के ऑपरेट कर सकते हैं, 2 लाख फीट की ऊंचाई से विथ पिन पॉइंट एक्यूरेसी दे कैन डिस्ट्रॉय एनी एरिया ओवर लैंड, सी और एयर। वो रोबोटिक सबमरीन बना रहे हैं, अगले 2-3 सालों में रोबोटिक सबमरीन चलेंगी।
रोबोटिक टैंक्स, रोबोटिक बख्तरबंद गाड़ियां, और देयर इज अ ह्यूज पैराडाइम शिफ्ट एज फार एज वॉरफेयर इज कंसर्न. हमारा इतिहास तो बार बार आपको दिखाता है, आजादी से पहले आप 2500 साल तक चंद्रगुप्ता मौर्य और अशोका जी के बाद में सारी लड़ाइयां आप हारे. 2500 ईयर्स कंटिन्यूसली वी लॉस्ट एवरी वॉर एक्सेप्ट नाउ वी विन एवरी वॉर आफ्टर इंडिपेंडेंस. 62 हमारे गवर्नमेंट की स्टूपिडिटी थी. आज हिंदुस्तान की आर्म फोर्सेज आर द मोस्ट रिस्पेक्टेड, मोस्ट रिगार्डेड, मोस्ट वेनरेटेड एंड आर दी मोस्ट प्रोफेशनली कॉम्पिटेंट आर्म फोर्सेज एनी वेयर इन द वर्ल्ड. हाउ दिस ट्रांसफॉर्मेशन कम अबाउट? मेरा BHU IIT में 2016 में ये टॉक है इसके ऊपर, टेडेक्स टॉक, विच इज नाउ बिकम अ केस स्टडी इन हार्वर्ड, MIT, सारी दुनिया की यूनिवर्सिटी में केस स्टडी हो गया है. हाउ इज दिस ट्रांसफॉर्मेशन कम अबाउट कि एक नेशन जो 2500 साल हर लड़ाई हरा भी हम लड़ाई जीतेगा? तो हमारा इतिहास दिखाता है कि स्टार्टिंग रेशियोज नेवर डिटरमिन द आउटकम ऑफ द वॉर. एलेक्जेंडर तो 10,000 सैनिकों को लेके आया था, पोरस के पास 1,00,000 थे, उसके हर एक ग्रीक सोल्जर के लिए हमारे पास 10 थे, हार हमारी हुई. बाबर आया था 10,000 से 12,000 लोगों को, सिपाहियों को लेके. इब्राहिम लोदी के पास 1,00,000 फौज थी, फिर हम हार हुई हमारी, बिकॉज टेक्नोलॉजिकली वी वर आउटविटेड, आउट स्मार्टेड एंड आउट डन. क्लाइव 200 लोगों को लेके आया और 200 साल देश को रूल कर लिया. मोहम्मद गजनी 17 बारी आया, हर बारी केवल 700 से 900 घुड़सवारों को लेके, और 2,50,000 दिल्ली में 2,50,000 मर्दों का कत्लेआम किया वो 900 लोगों ने. हजारों केजी सोना चांदी ले गया, और हमारी जितनी भी औरतें थी, चाहे हमारी ग्रैंड मदर्स थी, हमारी मदर्स थी, हमारी बहुएं थी, हमारी बहनें थी, हमारी बिटियाँ थी, उनको अपनी आयशी के लिए शिकार ले बना के ले गया. हमारी औरतों ने बार बार जौहर कमिट किया, बिकॉज उनको यकीन था कि उनके मर्दों में दम नहीं है उनकी इज्जत को बचाने के लिए. जौहर वॉज नॉट एन एक्ट ऑफ वैलर, इट वॉज एन एक्ट ऑफ डेस्परेशन. तो हमने हिस्ट्री से सीखना है, आप लोगों ने इंश्योर करना है कि टेक्नोलॉजिकली इंडियन आर्म फोर्सेस नेवर नेवर लैग बिहाइंड. समझ रहे? आज दुनिया में 7th dimensional प्रिंटिंग शुरू हो गई है. द फ्यूचर इंडस्ट्री इज कंप्यूटर्स. प्रधानमंत्री जी G20 मीटिंग पर जाते हैं, जी पेंग बाकी देशों के 19 प्रधानमंत्री प्रेसिडेंट्स को एक मॉल में ले जाते हैं. 45 मंजिल का मॉल है, 45 मंजिल का मॉल, हर मंजिल फुटबॉल फील्ड से बड़ी, 65 दिन में खड़ा किया गया. बीजिंग में 65 मॉल 45 दिन में, शंघाई में 45 दिन में, यहां 2 कमरे का मकान 1.5 साल में बनता है. सो isn't समथिंग गोइंग रॉन्ग? जब मैं स्कूलों में और कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटी में जाता हूं, तो 3rd dimensional प्रिंटिंग भी इतनी आसानी से नहीं सिखाई जा रही. When I went to Japan, 7th dimensional प्रिंटिंग. I was asking a girl who was interviewing me, मैंने कहा क्या कर रही हो बिटिया? मैं कंप्यूटर साइंस कर रही हूँ या कंप्यूटर इंजीनियरिंग कर रही हूँ. I said, all right, can you tell me what is 4th dimensional, 5th dimensional, 6th and 7th dimensional printing? If I know it, why don't you know it? Your future lies in it. My future is past. I am 75th year of existence. Why don't you know it? Why don't you ask your professors, why are we not given the opportunity to learn 3rd dimensional, 4th dimensional, 5th dimensional, 6th, jahan duniya pad rahi hai? Because that's where the future lies. लाखों नौकरियां हैं इन एरियाज में. देन देयर इज गेमिंग इंडस्ट्री, इट्स आइदर थ्रू कंप्यूटर्स और थ्रू कॉमर्स. जुआ तो हमारे महाभारत में भी था या नहीं? इट्स अ $1 billion इंडस्ट्री. $1 billion की इंडस्ट्री में एक भी हिंदुस्तानी बिस्तर पे नहीं उभरा. इज इट समथिंग सीरियसली गॉन रॉन्ग समवेयर? We got to think through and we got to find solutions to the problem. हमारे यहाँ problems रेट होते हैं. I not a problem oriented man. I look for solutions. You got to find solutions as to how to overcome. You are the most brilliant people that humankind has ever seen. आप में इतनी हिम्मत, इतनी दम, इतनी तमन्ना और इतनी दिमागी तीव्रता है कि जिसको आप पहचानिए,
अपनी अंदर की ऊर्जा को पहचानिए, अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस सेल्फ इमेज को, हम तो दुनिया को हिला देंगे। प्रधानमंत्री जी कहते हैं हमारी पॉपुलेशन इज अ डेमोग्राफिक डिविडेंड, प्रीवियस सरकार कहती थी वो डेमोग्राफिक लायबिलिटी है। वो कहते हैं 65% हमारी पॉपुलेशन 35 साल से कम आयु की है। डू यू नो व्हाट इट मींस? 101.25 बिलियन का 65% आप साइंस स्टूडेंट्स है वर्क्स आउट टू 814 मिलियन, 814 मिलियन युवक हैं हु कैन प्रोड्यूस गुड्स एंड सर्विसेज फॉर इंडिया। अमेरिका की, चाइना की, जापान की, कनाडा की, ऑस्ट्रेलिया की, जर्मनी की, सिंगापुर की और कंप्लीट ईस्टर्न यूरोप की पॉपुलेशन जो है या तो 60 साल की उम्र से बड़ी है 60% या 18 साल से नीचे। सो जो लोग उनके लिए गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस कर सकते हैं ओनली 40%, हमारे यहाँ 65%। अगर ये जो 65% 814 मिलियन युवक हैं इनकी प्रोडक्टिविटी, इनकी कॉम्पिटेंस, इनकी एफिशिएंसी, इनके काम करने के तरीके में हम एनुअल 2% वृद्धि करें तो 10 से 15 साल में वी विल बिकम द लार्जेस्ट इकोनॉमी दैट द वर्ल्ड हैज एवर सीन। एक समय था जब हिंदुस्तान को कहा जाता था सोने की चिड़िया, हम हीरे जवाहरात की चिड़िया हो जाएंगे। बट आर वी स्किलिंग देम? 4 साल में तो हमने कुछ नहीं। आई बीन नाउ रिक्वेस्टेड बाय द प्राइम मिनिस्टर कि 26,000 RSS के स्कूल दें, उनके 26,000 प्रिंसिपल्स को ट्रेन करने के लिए, व्हाट इज स्किल बेस्ड एजुकेशन। मैंने यूपी के सारे को ट्रेन कर दिया एंड देन आई चोज टू गो टू केरला विच इज द मोस्ट एजुकेटेड स्टेट ऑफ इंडिया। आई वॉज शॉक्ड कि 98.4% चांसलर्स, वाइस चांसलर्स, प्रिंसिपल्स, टीचर्स, माँ बाप हैड नो क्लू ऑफ स्किल्स दैट हैव कम इन टू बीइंग। They wanted children to only go into 10 professions out of 6,000 because बाकियों के बारे में किसी प्रकार का कोई इलम ही नहीं है। So computer के माध्यम से there are 10 new areas that have come into being जहां हर साल हिंदुस्तान में 1 लाख से 2 लाख वैकेंसी है, there are no takers. I was invited to talk to children of Shriram College of Commerce about 2 years back. 2 साल पहले मेरे को इनवाइट किया गया इंडिया हैबिटेट सेंटर में एक एनजीओ के द्वारा। उसने कहा कि जल साहब आइए, 4 सबसे बेहतरीन कॉलेजेस के स्टूडेंट्स 2 घंटे आपकी बातचीत सुनेंगे ऑन दी फाइनेस्ट जॉब अपॉर्चुनिटीज। एंड व्हेन आई वेंट देयर हु वर द चिल्ड्रन? सेंट स्टीफन्स के, हिंदू कॉलेज के, श्रीराम कॉलेज ऑफ कॉमर्स एंड लेडी श्रीराम, आंट दे अमंग्स द बेस्ट कॉलेजेस इन दिल्ली। मैंने कॉमर्स स्टूडेंट से पूछा आप कॉमर्स क्यों कर रहे हैं, कोई जवाब नहीं। सो आई सेड ऑलराइट, आई विल रीफ्रेम माय आंसर क्वेश्चन। कितने बच्चे सीए बनना चाहते हैं? 40% एंडमेंट। आई सेड कितने कंपनी सेक्रेटरी बनना चाहते हैं? बैलेंस हैंडमेंट। आई सेड मेरी अगली स्टेटमेंट आपको बहुत दुखी करने वाली है। वेस्टर्न वर्ल्ड ने पिछले 50 साल में एक सीए और कंपनी सेक्रेटरी खड़ा नहीं किया क्योंकि आज 20 नए करियर आ गए हैं कॉमर्स के माध्यम से जो सीए और कंपनी सेक्रेटरी से बहुत आगे हैं। तो मैंने कहा मेरे देश का सबसे ब्राइटेस्ट स्टूडेंट वाई इज ही और शी पिकिंग अप द 21st 22nd CDA CWA 23rd ऑप्शन? आज हर एक आदमी तो पैसे जमा करता है, हमारे देश के मनी मैनेजर्स आर इलिटरेट। पूरी दुनिया के जो मनी मैनेजर्स होते हैं हु मैनेज योर पेंशन फंड्स, योर डेट फंड्स, योर म्यूचुअल फंड्स और योर इंश्योरेंस कंपनीज आर हेडेड बाई एक्चुअरीज, हमारे यहाँ एक भी नहीं है, 0। दे आर विजिट्स इन इंटेग्रल एंड डिफरेंशियल कैलकुलस, दे स्टडी पास डेटा टू प्रिडिक्ट अ फ्यूचर आउटकम, हमारे यहाँ है नहीं। स्टॉक ब्रोकिंग इज अ प्रोफेशन ऑफ द न्यू मिलेनिया। 1 मिनट में स्टॉक एक्सचेंज पे 1,000 करोड़ रुपए का लेन देन हो जाता है। दुनिया के 2 रिचेस्ट आदमी जो हैं, इकोनॉमी ऊपर जाए नीचे जाए वो वहीं रहते हैं, बढ़ते जाते हैं, वॉरेन बफेट एंड पीटर लिंच। प्रधानमंत्री जी कहते हैं हमारे यहाँ तो गुजराती और मारवाड़ियों को तो भगवान ने 6 सेंस दिया हाउ टू मैनेज मनी, येट 125 करोड़ पीपल हैव नॉट बीन एबल टू प्रोड्यूस अ सिंगल वॉरेन बफेट और बिकॉज द इंटरफेस बिटवीन टेक्नोलॉजी एंड फाइनेंस इज नॉट अंडरस्टूड।
समझ गए हो, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड द इंटरफेस बिटवीन टेक्नोलॉजी एंड फाइनेंस इफ यू रियली वॉन्ट टू बी अ ग्लोबल प्लेयर. मेरी गुड़िया जो है, जो मैं बता रहा था, वाइस प्रेसिडेंट दुनिया की सबसे बड़ी, शी इज अ मैनेजमेंट अकाउंटेंट. श्रीराम कॉलेज ऑफ कॉमर्स वॉज लुकिंग लॉस्ट टू मी, व्हाट द हेल आर यू टॉकिंग अबाउट, व्हाट इज अ मैनेजमेंट अकाउंटेंट. आई सेड मैनेजमेंट अकाउंटेंट मैनेजेस पीपल, दे मैनेज फाइनेंस, दे मैनेज कॉम्पिटिशन, दे मैनेज ग्रोथ एंड दे मैनेज स्ट्रैटेजी एंड हेंस ऑपरेट एट दैट लेवल. इन्वेस्टमेंट बैंकिंग, CFA, इंटरनेशनल बिजनेस, इंटरनेशनल मार्केटिंग, फॉरन ट्रेड, ऑपरेशनल रिसर्च एनालिसिस सिस्टम, इतने सारे नए करियर्स आ गए हैं विच आर फार फार सुपीरियर टू सीनियर कंपनी सेक्रेटरी. सो वाई आर द फाइनेस्ट चिल्ड्रन ऑफ माई कंट्री वॉन्टिंग टू डू समथिंग दैट दुनिया छोड़ के आगे निकल आई है. नाउ लेट मी कम डाउन टू समथिंग वेयर यू कैन मेक अ सिग्निफिकेंट कॉन्ट्रीब्यूशन बिकॉज आपका साइंटिफिक माइंड ऑफ माइंड है. इंडिया इज द ओनली कंट्री इन द वर्ल्ड जिसमें 40% हमारा जो एनुअल उत्पादन है सब्जी का, दूध का, फल का, सीरियल्स का नष्ट हो जाता है बिफोर इट कम्स टू द मार्केट. एनुअल लॉसेस 100,000 crores. बाकी जितनी भी दुनिया है 1-2% अपने उत्पादन को लूज करती है. नाउ जापान इज गिविंग द हाइएस्ट लोन दैट हैज एवर बीन गिवन टू एनी कंट्री बाय एनीबडी एल्स. वो कहते हैं 1,00,000 crore rupees का जो एनुअल लॉस है इसको अगर आप बचा लो हमेशा हमेशा के लिए हिंदुस्तान को फूड सिक्योरिटी मिल जाएगी एंड इंडिया विल बिकम द फूड सिक्योरिटी हब फॉर द एंटायर वर्ल्ड. समझ गए, वी विल बिकम द फूड सिक्योरिटी हब फॉर द एंटायर वर्ल्ड. आपकी प्राइसेस क्रैश हो जाएंगी, आपकी एनुअल इंक्रीज इन पॉपुलेशन इज 3%, 4%, 5%. आपकी डिमांड तो 5% इंक्रीज हो चाहिए, अवेलेबिलिटी 40% बढ़ जाए तो वोंट दे मार्केट प्राइसेस क्रैश. कॉमन सेंस है ना. देन व्हाट अनदर थिंग, सबसे ज्यादा दूध दुनिया में हिंदुस्तान में होता है. पूरे साउथ ईस्ट एशिया के देशों में चले जाओ, हर एक देश में पॉलीपैक में गुजरात से दूध जाता है. वो उसको चाय के लिए, पीने के लिए नहीं इस्तेमाल करते, उसमें वैल्यू एडिशन करके दे मेक वर्ल्ड क्लास चीज, वर्ल्ड क्लास बटर, वर्ल्ड क्लास चॉकलेट्स, वर्ल्ड क्लास कैंडीज एंड सेल इट बैक टू इंडिया. क्या हम ज्यादा दिमागी तीव्रता रखते हैं या वो रखते हैं? सो मोदी जी की कोशिश है कि हम कुछ नहीं, रॉ मटेरियल नहीं बेचेंगे. वी विल, आप लोग यहाँ कितने बच्चे और बच्चियाँ बैठी हैं? कैन आई आस्क एनी गर्ल स्टूडेंट, बेटिया आप कौन सा चॉकलेट खाती हो? हाँ, आप ही जो लेफ्ट राइट देख रही हैं, व्हाट चॉकलेट डू यू ईट? आइदर कैडबरी और नेस्ले. हिंदुस्तानी चॉकलेट कौन सा खाते? वाई आर वी ईटिंग कैडबरी एंड वाई आर वी ईटिंग नेस्ले? 500 से ज्यादा दुनिया में पनीर हैं, 500 से ज्यादा तरीके के मक्खन हैं. वाई आर वी प्रोड्यूसिंग? फिर वी आर दी सेकेंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर ऑफ टेक्सटाइल्स इन द वर्ल्ड. हम क्या एक्सपोर्ट कर रहे हैं? रॉ कॉटन, रॉ सिल्क, रॉ वुल, रॉ यान, रॉ कॉयर या सेमी फिनिश्ड, और उसको इंटरनेशनल ब्रांडिंग, इंटरनेशनल डिजाइनिंग, इंटरनेशनल सब कुछ कौन कर रहा है? चाइना, जापान, कोरिया, ताइवान, फिलीपींस, कंबोडिया. आप उनको बेच रहे हैं 100 रुपये मीटर, वो आपके देश में 5,000 से 15,000 रुपये मीटर बेच रहे हैं. मैं जान के एक जूता पहन के आया हूँ. वी आर दी लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ लेदर इन द वर्ल्ड, क्योंकि सबसे ज्यादा जानवर हिंदुस्तान में है इन टर्म्स ऑफ गाय, भैंसे, घोड़े, ऊंट, बकरियां वगैरह, गोट्स, लैम, कुछ गधे भी हैं. मैंने ये जूता सेल में, मेरी बिटिया अमेरिका में, हर साल में मैं 1-2 बार अमेरिका जाता हूँ, मैंने सेल में $105 का खरीदा जो मैंने जूता पहना हुआ है. इसका नीचे का पतावा निकला तो लिखा हुआ है मेड इन आगरा इंडिया. जो शू का अपर है बहुत पीछे करके लिखा है मेड इन ब्राजील, वो भी बेचारी थर्ड वर्ल्ड कंट्री हमारे जैसे. हमसे शू अपर, शू बॉटम्स, उनसे शू अपर, थोक के माल से 100-100 रुपए में खरीदा होगा. ब्रांडिंग, डिजाइनिंग, स्टैंपिंग अपनी की,
और एक हिंदुस्तानी को 7,000 रुपए में बेचा. सो यू अंडरस्टैंड व्हाट इज गोइंग रॉन्ग. द लास्ट थिंग आई वांट टू टॉक अबाउट इज हमारे यहां की सारे नदी नाले सड़ गए हैं. पिछले 30 सालों में हमने 40,000 करोड़ रुपए खर्च कर दिए गंगा जी को, यमुना जी को, नर्मदा जी क्लीन करने के लिए. वो और पोल्यूटेड हो गई. क्या हम ही इतने भगवान हमसे नाराज है कि हमारी नदियां नाले सड़ गए या बाकियों के भी? भगवान ने सारी दुनिया में सिर्फ इक्वालिटी दिखाई है. रिवर थेम्स जो है, जो इंग्लैंड का सबसे बड़ा रिवर है, लंदन से जाता है, वो 100 साल पहले पूरा ब्रेकिश हो गया. दाएं बाएं जो लोग रहते थे कीड़े मकौड़ों की तरह मरना शुरू हो गए. 100 साल पहले फैसला किया गया उसको क्लीन करने का, आज तक वो बिल्कुल क्लीन है. रिवर साइन जिसके दाएं बाएं आप जाओ तो यू फाइंड इट्स फेमस फॉर लवर्स अक्रॉस द ग्लोब. प्रधानमंत्री जी गए तो मित्रों से बोट के ऊपर बातचीत कर रहे थे कि रिवर साइन को आपने कैसे क्लीन किया. तो राहुल गांधी ने कहा ये अपनी मन की बात, बोट की बात कर रहे हैं. रिवर साइन को क्लीन कर लिया. यूरोप का सबसे बड़ा रिवर है डेन्यूब, पूरा पोल्यूशन हो गया था, कितने देशों से जाता है, चाहे उनकी लड़ाई हुई वर्ल्ड वॉर में, बट दे क्लीन अप डेन्यूब. मिडल ईस्ट की लाइफ लाइन इजराइलीज का और बाकी वॉरिंग नेशन का रिवर नाइल है, रिवर नाइल इज टोटली क्लीन अप. रशिया का सबसे बड़ा रिवर वोल्गा कंप्लीटली पोल्यूटेड हो गया था, क्लीन अप. अमेरिका के 2 सबसे बड़े रिवर्स हडसन न्यूयॉर्क में और चार्ल्स बोस्टन में, टोटली क्लीन अप. सो दूसरे लफ्जों में यू डोंट हैव टू री इन्वेंट द व्हील. टेक्नोलॉजी इज ऑलरेडी इन एग्जिस्टेंस. उस टेक्नोलॉजी को अप्लाई करने के लिए मैंने कहा ना हमारी इलम थियोरेटिकल है, हम उस नॉलेज को अप्लाई नहीं कर पा रहे. वी डोंट हैव द स्किल्स टू अप्लाई द नॉलेज दैट इज ऑलरेडी इन एग्जिस्टेंस. एंड दोज आर द चैलेंजेस फॉर माई एकेडमिया इंस्टीट्यूशंस. दोज आर द चैलेंजेस. वाई आर वी नॉट, टेक्नोलॉजी इज अवेलेबल, उसके बाद नहीं साफ हो रहे. फौजी जो है वो देशभक्त और देश प्रेमी है, जो देश को ऊपर ले जाएं, देश की एकता, देश की गढ़ता को कायम रखें और मजबूत करें, हम उसके उसके गुण गाएंगे. अक्सर मेरे पे टीवी पे पूछा, आई सेड सॉरी. जिस दिन से मैं टीवी पे आना शुरू हूँ मेरे को अप्रोच किया गया कि आपको हम गवर्नर बना देंगे, हमारे साथ ज्वाइन कर लीजिए. मैंने कहा सॉरी, नो, आई एम नॉट इंटरेस्टेड. आई विल अटैक यू एंड अटैक यू विशियसली व्हेन यू डोंट डू अ राइट थिंग. लेकिन बड़ा लाजमी है समझना कि लाखों लाखों करोड़ों नौकरियां देश में आ गई हैं. आई कैन गिव यू 500 एरियाज, 500 नए एरियाज हैं जहां 100,000 न्यू पीपल आर रिक्वायर्ड एवरी ईयर. उन नौकरियों को भरने के लिए 100 एप्लीकेंट भी नहीं है. सो विल यू ब्लेम द प्राइम मिनिस्टर, विल यू ब्लेम योर सेल्फ, और विल यू ब्लेम द एकेडमिक इंस्टीट्यूशन इन इंडिया जिन्होंने अपने आप को अपडेटेड रखा ही नहीं कि न्यू अपॉर्चुनिटीज हैं क्या और उनको कैसे अपनाया जाए. जब मैंने IIT दिल्ली में लेक्चर दिया था, सुधीर कुमार उस समय डायरेक्टर थे, अबाउट 3 years back, मेरा 45 मिनट का लेक्चर था, 1.5 घंटा क्वेश्चन आंसर चलाए. उन्होंने कहा भाई जनरल साहब थक गए होंगे, अभी बहुत हो गया, अभी इनको बैठने दीजिए. देन ही कम्स अप ऑन द स्टेज एंड सेड पिछले 25 साल में वी हैवंट हर्ड अ बेटर टॉक. दंग रह गए. तो मैंने कहा इसको लागू करोगे? तो आई वॉज टॉकिंग टू 67 प्रोफेसर्स एंड 200 रिसर्च स्कॉलर्स. तो उन्होंने कहा सारे हमारे प्रोफेसर आपके सामने बैठे हैं, ये लागू नहीं होगा. मैंने कहा क्यों नहीं होगा? कह रहे एवरेज एज जो है इनकी, मीडियन एज इज 55, सबके कंफर्ट जोन हैं, अभी वो वही पढ़ाएंगे जो उनको आता है. Nobody is wanting to get out of the comfort zone. We have to get out of the comfort zone. अगर हमने विस्तर में हिंदुस्तान को खड़ा करना है तो we have to get out of the comfort zone. भाई जब तक मैं फौज से, 41 साल मैं फौज में, मैं तो बच्चा था स्कूल से, कैम्ब्रिज स्कूल से उठ के NDA में चला गया. आई रिटायर्ड फ्रॉम द आर्मी आफ्टर बींग इन द आर्मी फॉर 41 years. ये सारी चीज़ें मैंने फौज छोड़ने के बाद सीखी हैं. जब मेरे को IIM बुलाते हैं तो आई हैव टू नो मोर देन देम, अदरवाइज वाई विल दे लिसन टू मी. वेन आई गो टू IIT आई हैव टू नो मोर देन देम. मैं हर साल दिल्ली यूनिवर्सिटी में कम से कम 30 से 40 कॉलेजेस में भाषण देता हूँ. हर बारी लोग दावा करते हैं, किस लिए करते हैं? बिकॉज यू लुक टू देम अ लेसर फूल.
इनिशियली आने से पहले वो सोचते हैं ये फौजी क्या बात करेगा, दे कंसिडर यू एन आउटराइट फूल, बट दे इवेंचुअली रियलाइज यू आर नॉट दैट मच ऑफ अ फूल, यू आर अ लेसर फूल. तो बहुत बहुत धन्यवाद फॉर हैविंग गिवन मी द अपॉर्चुनिटी. कहाँ है गौरव? हाँ गौरव, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग गिवन मी द अपॉर्चुनिटी. माई ऑल्सो थैंक्स टू द प्रोफेसर्स ऑफ दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी.